Well, students, welcome. Today we are going to discuss an important topic, a bit critical one, with respect to our course strategic studies. That is the nuclear deterrence with respect to Atharian practice with special reference to South Asia. And here we will discuss this topic with a special reference to nuclear India and Pakistan. Could be same one because these are two giants. So, as we know that after India and Pakistan tested their nuclear devices, especially when Pakistan tested its nuclear devices in 1998, people in both the countries hoped that nuclear weapons would decrease the incentive for war and lead to sustainable peace in the region. 1999 Kargil conflict took place when Pakistan military tried to gain control over the 70 kilometer long Siachen Glacier occupied by India in 1984. And the military stayed off a few years later, in which troops amassed along both the sides of the border, however, dashed these hopes. And both nations once more found themselves in the spotlight. So we will discuss the nuclear deterrence, its importance, and its practicability or applicability, its theory. Theoretically what it is and practically when and where it is used, with special reference to South Asia, while in South Asia both these two giants are important one. So let's start. Theory and practice. Deterrence, as I discussed these related terms in my previous lectures, you may view all these. Deterrence kya hai? An old phenomena which received new significance with the development of atomic bomb. Simple si baat hai na ke deterrence purani baat hai ke reviewed new significance with the yani ab atomic bomb ke aane se deterrence ka ye phenomena zara zyada ho. Us tarah se discussion of deterrence often starts with the yani iske to purane se hai na, Roman proverb hai, is vis pes para blium, yani if one wants peace, prepare for peace. ठीक है ना? यानी मैंने bold किया हुआ है, if one wants peace, अगर कोई अमन चाहता है तो prepare for war. So Robert Oppenheimer claimed immediately after Hiroshima, जो कि जापान के शहर पर अमेरिका ने बम गिराया था, ठीक है ना, उस जमाने में, तो उसने claim किया था कि dead because nuclear weapons would cause so much destruction, they would give advantage to aggression. Yani isse jare jariyat ka usse usko zyada fayda hota hai. So thus bomb ne kya kiya, would make war more likely. Bombon ne jangon ko aasan bhi bana diya and more destructive bhi kar diya. So Jacob Vanier and Bernard Brode ko hum aage padhenge bhi, responded that if the aggressor feared retaliation in kind, she would not take. अगर उसे समझ आ रही होती है कि वो मुकाबला नहीं कर सकते हैं, तो वो हमला ही नहीं करता है. It was generally believed that nuclear weapons rather than encouraging war could help to deter it and thus make peace. यानी ये है ना कि आप अपने लोगों को मारने से बचाने की खातर आप encouragement war की नहीं करेंगे, बल्कि आप उसको deterrence या deter करने की कोशिश करेंगे. और इस तरह से आप किसकी बात करेंगे, आप पीस की बात करेंगे. ठीक है, आगे देखते हैं. डेटरेंस थ्योरी न्यूक्लियर डेटरेंस थ्योरी और प्रैक्टिस में क्या है, इसमें ब्रोडे और मॉर्गन का ही मैंने लिया हुआ है यहाँ पर पैरेंथेटिकल रेफरेंस. डेट राइटली सजेस्ट डेट टू सिनेरियोज ऑफ न्यूक्लियर डेटरेंस. न्यूक्लियर डेटरेंस के ये दो सिनेरियो बयान करते हैं. फर्स्ट क्या है कि व्हेन स्टेबल स्ट्रेटेजिक इक्विलिब्रियम इज अचीव्ड, यानी दोनों साइडों पर स्ट्रेटेजिक इक्विलिब्रियम हो, और क्या होगा, इट प्रिजर्व पीस एंड मेंटेन स्टेबिलिटी. तो खत्ते के अंदर क्या रहेगा, ये चीज़.
होने की चांसेस ज्यादा हैं। इट डिमिनिशेस द सिक्योरिटी डायलेमा, रेजेस द थ्रेशोल्ड ऑफ न्यूक्लियर यूज एंड द पॉसिबिलिटी ऑफ पीस इंक्रीजेस, और अमन के चांसेस ज्यादा हैं। स्टेट्स बिहेव रेशनली, एसिमेट्री गोज डाउन, एंड यानी एसिमेट्री सिमेट्रिक होता है बराबर होना, और एसिमेट्रिक होता है यानी एक साइड ज्यादा पावरफुल हो और दूसरी साइड कम पावरफुल हो, यानी ए ज्यादा हो और बी कम हो, या बी ज्यादा हो ए कम हो, तो एसिमेट्रिक पोजीशन होती है। तो वो कहता है कि जब ऐसे होगा तो स्टेट्स रियासतें रेशनल तरीके से बात करेंगी, आंखें खोल कर बात करेंगी, एसिमेट्री जो है वो नीचे चली जाएगी, कंसिक्वेंटली द प्रोबेबिलिटी ऑफ वार डिक्रीजेस, और जंग की जो खतरात हैं वो कम से कम होते चले जाएंगे। यहाँ तक बात समझ आ रही है, यानी फर्स्ट जो स्ट्रेटेजिक इक्विलिब्रियम अचीव होने से, न्यूक्लियर डेटरेंस के होने से ये क्या होगा कि वार डिक्रीजेस हो जाएगी। दूसरा, व्हेन डेटरेंस बिकम्स अनस्टेबल, जब यहाँ से आप डेटरेंस को अनस्टेबल कर देते हैं, यानी आपने जो डेटर किया हुआ था, जो जो यानी आप इक्विलिब्रियम मेंटेन किया हुआ था, जब यहाँ से आप इसमें गड़बड़ करते हैं तो क्या होता है, द न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड डिक्लाइन। न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड यहाँ पर ठीक जा रहा था, लेकिन जहाँ जब आपने गड़बड़ की है तो न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड को आपने डिस्टर्ब कर दिया है, तो उससे क्या हुआ, ये देखें ऊपर मैंने एसिमेट्री आपको बयान की थी, एसिमेट्री इंक्रीज हो जाती है, यानी एक साइड असले के मुकाबले में या पावर के मुकाबले में यह हिसाब से बढ़ती जा रही होती है, एसिमेट्री ज्यादा हो जाती है, यानी इम्बैलेंस आता जाता है, एंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ डेटरेंस फेलियर, और जो डेटरेंस आपने बनाया हुआ था उसमें उसमें फेलियर आती जाती है, यानी वो कमजोर होता जाता है, एंड वार इंक्रीजेस, और जंग की, यहाँ पर पीस इंक्रीज हो रहा था वो काम करने से, और यहाँ पर क्या हो रहा है, उसका रिवर्स हो रहा है कि जब आपने इसको गड़बड़ कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया, तो आपके यहाँ जंग के चांसेस ज्यादा हैं, वार। सो पीस क्या है, पीस देन, यानी ये न्यूक्लियर डेटरेंस को डिस्टर्ब करने से या उसको मेंटेन करने से स्टेबिलिटी को क्या होगा, और डिस्टर्ब करने से क्या होगा, यहां तक बात क्लियर है। आगे, पीस देन बिकम्स प्रिकेरियस एंड चांसेस ऑफ न्यूक्लियर एम्प्लॉयमेंट बिकम हाई, यानी ये दूसरी सिचुएशन में क्या होगा, जब आपने गड़बड़ कर दी, एसिमेट्री बना दी, तो जंग के चांसेस ज्यादा हो गए, प्रोबेबिलिटी ऑफ डेटरेंस फेलियर हो जाती है, न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड डिक्लाइन कर जाता है, तो इस ऐसे हालात में क्या होता है, प्रिकेरियस चांसेस ऑफ न्यूक्लियर एम्प्लॉयमेंट, न्यूक्लियर एम्प्लॉयमेंट के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, और द सेकंड सिनेरियो इज ऑफ ग्रोइंग कंसर्न इन साउथ एशिया। हमारे साउथ एशिया की अगर बात करें तो यहाँ पर सिचुएशन ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, यानी पहली नहीं दूसरी वाली बात जो है जिसकी तरफ इन दोनों राइटर ने इशारा दिया हुआ है, ये वाली चांसेस के, यानी इसके चांसेस ज्यादा नजर आते हैं, जरा सा भी इम्बैलेंस। और आप देख, मैंने पहली जो लाइन पढ़ी थी स्टार्ट में कि जो 1998 के बाद जो है वो सिचुएशन पहले वाली की नहीं है बल्कि दूसरी वाली की तरफ ज्यादा जा रही है साउथ एशिया में, ठीक है। अच्छा, अगला पॉइंट न्यूक्लियर डेटरेंस के हवाले से, थ्योरी एंड प्रैक्टिस साउथ एशिया के हवाले से हम पढ़ रहे हैं, तो डेटरेंस ऑफ एनी काइंड, यानी अब डेटरेंस जो है ऑफ एनी काइंड डिपेंड्स ऑन एडवर्सरीज परसेप्शन ऑफ वन्स कैपेबिलिटी एंड वन्स रिजॉल्व टू यूज वेपन्स, यानी एडवर्सरीज यानी आपका जो हरीफ है, ठीक है, यानी डेटरेंस डिपेंड करता है उसके ऊपर कि वो किस तरह से जा रहा है, वो कितना असला अपना बढ़ा रहा है, वो क्या काम कर रहा है, वो क्या एक्टिविटी कर रहा है एडवर्स, अच्छा उसकी परसेप्शन आपके लिए, यानी देखें एडवर्सरीज परसेप्शन ऑफ वन्स कैपेबिलिटी के मेरे पास क्या है, एंड वन्स रिजॉल्व टू यूज वेपन्स के मेरे पास हथियारों को मैं किस तरह से इस्तेमाल करूंगा, कौन से की कितनी रेंज है, ये सारा कुछ। ताहम द न्यू मिलेनियम हैज एक्सपीरियंस, यानी ये 2000 के बाद क्या हुआ है, हैज एक्सपीरियंस अ मार्क्ड शिफ्ट and the deterrence paradigm, यानी deterrence की paradigm shift आई है 2000 के बाद, पुराना नहीं काम कर रहा, अब जाहिर है नए हथियार आएंगे तो deterrence की paradigm shift automatically strategic studies के आप स्टूडेंट आप समझ रहे हैं बात को कि कैसे चेंज हो जाती है। As the threat experienced by one state from other by non-state actors, देखें as the threat experienced by one state, यानी एक रियासत को खतरा है, ठीक है, एक रियासत
लगातार थ्रेट पर है फ्रॉम अदर, दूसरी रियासत से या बाय नॉन स्टेट एनएसएस जैसे कहा जाता है, यानी ये दहशतगर्द ग्रुप हो सकते हैं, इसी तरह से जासूस हो सकते हैं, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कि नॉन स्टेट एक्टर्स में आती हैं, तो एक रियासत को इनसे खतरा है। सो क्या होता है कि दीज एनएसएस होल्ड नो टेरिटरी इन स्पेसिफिक एंड दस पोज अ सिग्निफिकेंट सिक्योरिटी थ्रेट अक्रॉस द ग्लोब विच कैन नॉट बी कर्टेल्ड बाय यूज ऑफ डेटरेंस मेयरली। अब डेटरेंस तो हमने वो नपातोला काम किया हुआ था कि आपके पास पीजिए आपके पास पीजिए, लेकिन यहाँ पर डेटरेंस को डिस्टर्ब कर रही है प्रैक्टिकली एनएसएस यानी नॉन स्टेट एक्टर्स, यानी एक रियासत में अगर कोई इस तरह से घुस आते हैं या दहशतगर्दी के हालात होते हैं तो वो दूसरे पर इल्ज़ाम लगाती है कि भाई आपने आप ऐसा कर रहे हैं, मेरे खिलाफ जारियत कर रहे हैं, मेरे असासों को नुकसान होने का ख़तरा है, मेरे लोगों को इस तरह से एनएसएस जो हैं उनकी जाहिर सी बात है उनका कोई टेरिटरी तो होता नहीं है, उनका स्पेसिफिक कोई वो इलाका तो नहीं होता है, और वो सिग्निफिकेंट सिक्योरिटी थ्रेट होते हैं और वो डेटरेंस को डिस्टर्ब करते रहते हैं, ना सिर्फ दो रियासतों के दरमियान बल्कि मैं यानी कि अक्रॉस द ग्लोब, यानी कहीं भी जाते हैं और ये डिस्टर्ब करते रहते हैं डेटरेंस को, और डेटरेंस इसको जो है वो कर्म नहीं कर्टेल नहीं कर पाता। ठीक है ना, ये चार लाइनें समझ आ रही हैं। ठीक है जी, तो द प्रिंसिपल मेयर्स आर जनरली अडॉप्टेड as an ornament to experience deterrence commonly known as deterrence strategy, yani zyada se zyada riyasatein kya karti hain ki jo sabse bada kaam agar koi mayor karti hain koi ekdam karti hain to wo deterrence strategy ko lekar aa jati hain। theek hai, aage chalte hain ji। theories of deterrence jo hain which put forward prepositions about the nature and mechanism of deterrence were mostly developed during the first Cold War 1945 से 1963 के इराक के दरमियान। ये थेरीज जो हैं वो ज़्यादातर प्रैक्टिकली हमने देखी हुई हैं इसके मैकेनिज्म को, एंड डेल्ट विद द यूएस और सोवियत कन्फ्रंटेशन, यानी एक तरफ से इंस्टॉलमेंट सोवियत यूनियन कर रहा था तो दूसरी तरफ से अमेरिका कर रहा था, तो ये एक तरह से एक दूसरे को डेटर ही कर रहे थे। सो द थेरी इफ न्यूक्लियर डेटरस, अब देखें ये थ्योरी ऑफ डेटरेंस की बात हुई है, यहाँ पर लफ्ज आ रहा है द थ्योरी इफ न्यूक्लियर डेटरेंस, न्यूक्लियर की बात हो रही है, इज लार्जली एन अमेरिकन प्रोडक्ट। द थ्योरी इफ न्यूक्लियर डेटरेंस इज लार्जली एन अमेरिकन प्रोडक्ट। द ट्रबल रिलेशंस इंडिया एंड पाकिस्तान हैव बीन अ रैपिडली इवॉल्विंग लेबोरेटरी फॉर न्यूक्लियर डेटरेंस थ्योरी। समझ आ रही है कि नहीं, ये अमरीका यानी मतलब इंडिया और पाकिस्तान इस यानी ये एक प्रैक्टिकल यहाँ पर इम्प्लीकेशन नज़र हमें नज़र आ रही है कि न्यूक्लियर डेटरेंस थ्योरी की ये बना रहे वो बना रहे, तो ये किस तरह से हो रहा है। सो डेटरेंस थ्योरी बेसिकली पास्टुलेट्स दैट द वार कैन बी प्रिवेंटेड बाय द थ्रेट ऑफ यूज ऑफ फोर्स। ये मेन चीज़ को समझने आप, डेटरेंस क्या है, डेटरेंस मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया हुआ है आपको, यहाँ भी समझ लें कि डेटरेंस थ्योरी का बुनियादी मकसद ये होता है कि दैट द वार आप जंग को रोक सकते हैं बाय द थ्रेट ऑफ यूज ऑफ फोर्स, के ताकत दिखा करके मेरे पास इतनी ताकत है तो मेरे खिलाफ जंग का सोचो भी नहीं। ठीक है, सो द गोल ऑफ डेटरेंस दस इज टू प्रिवेंट द आउटब्रेक ऑफ वार। तो डेटरेंस का मकसद, डेटरेंस का अगर आपसे कोई पूछता है डेटरेंस का काम क्या है, डेटरेंस का काम ये नहीं होता है कि लड़ाइयां करना, बल्कि लड़ाई को रोकना होता है, प्रिवेंट करना होता है। ठीक है, सो इंडिया एंड पाकिस्तान डू शेयर द लॉन्ग स्टैंडिंग एंड हाईली डेवलप्ड। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान की बात करें तो डेटरेंस यहाँ पर बाकी रियासतों की निस्बत थोड़ा सा डिफरेंट, यहाँ सिनेरियो ही डिफरेंट है। ठीक है ना, मैं आपके लिए लेक्चर उर्दू में इसलिए कर रहा हूँ कि आपको बेहतरीन तरीके से बात समझ आ जाए, वरना मेरा इसका इंग्लिश वर्जन भी मौजूद है। सो इंडिया एंड पाकिस्तान का सिनेरियो इस तरह से मुख्तलिफ है कि ये बॉर्डर भी शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ, और इनका जो है वो यूनाइटेड इंडिया और फिर डिवाइडेड इंडिया की भी एक ज़बरदस्ती बात है, और फिर दोनों कॉलोनियल्स के अंडर रहे हैं, तो इनकी स्कीम यहाँ डेटरेंस की डिफरेंट रहेगी। ठीक है, अच्छा, तो इंडिया एंड पाकिस्तान डू शेयर द लॉन्ग स्टैंडिंग एंड हाईली डेवलप्ड थ्योरी ऑफ डेटरेंस दैट इमर्ज फ्रॉम कोल्ड वॉर। देखें कोल्ड वॉर, अब इस सेंटेंस को समझने के लिए आपको सारी कोल्ड वॉर को समझना है,
वरना कोल्ड वॉर के अंदर पाकिस्तान और हिंदुस्तान का किरदार आपने देखना है। मैं टाइम आई विल हैव इंशाल्लाह विल स्पेयर सम टाइम फॉर यू पीपल टू मेक यू क्लैरिफाई द पोजीशन ऑफ दीज टू स्टेट्स थ्रू आउट द कोल्ड वॉर इन फ्यूचर और इन एनी ऑफ माई लेक्चर। सो नेवरतलेस द कॉस्ट बेनिफिट कैलकुलस डेट अंडरपिन्स डेट मे बी क्लाउडेड बाय द इंट्रोडक्शन ऑफ द मिसाइल डिफेंस सिस्टम। ये आ गया। So the missile defense system in India's arsenals may lead to adjust deterrence with the compliance in her nuclear strategy. So ek tarah se India ke liye India ke us body of equipment jo arsenals hain usme usko adjust karna hai deterrence ko iske liye ek tarah se nuclear strategy mein isko ek plus point bhi hasil ho raha hai. Aage chalte hain. The distinction between deterrence and compliance, ये दो चीजें आ रही हैं, इसके साथ compliance आ रहा है, यानी इसके दरमियान फर्क है। According to Robert Ott, is one between the active and passive use of force, यानी ताकत को सही तरीके ताकत को एक्चुअली इस्तेमाल करना और ताकत को अपने पास रख कर दिखाना। So thus the concept of deterrence and compliance are opposite to each other. समझ आ रही है ना? डेटरेंस और कंपेलेंस, डेटरेंस एंड कंपेलेंस इज वन बिटवीन द एक्टिव, एक एक्टिव है और एक क्या है? पैसिव यूज ऑफ फोर्स है, ठीक है? सो द थ्योरी ऑफ न्यूक्लियर डेटरेंस रैशनलाइजेस द डेवलपमेंट ऑफ इंडिया एंड इंडियन एंड पाकिस्तानी न्यूक्लियर आर्सेनल, यानी पाकिस्तान ने और हिंदुस्तान ने न्यूक्लियर आई हथियार क्यों बनाए, उसके पीछे न्यूक्लियर डेटरेंस की थ्योरी यानी वो काम कर रही है। यानी द थ्योरी ऑफ न्यूक्लियर डेटरेंस रैशनलाइजेस द डेवलपमेंट, यानी डेवलपमेंट क्यों हुई इनमें, इन दोनों के अंदर इनकी हथियारों की। सो स्टेट्समैन यानी सियासतदान और सोल्जियर्स जो हैं इन इस्लामाबाद एंड न्यू दिल्ली अंडरस्टैंड, यानी दोनों मुल्कों में डेट अ न्यूक्लियर एक्सचेंज इन साउथ एशिया वुड क्रिएट डिवास्टेटिंग डैमेज एंड देयरफॉर वुड बी डेटर्ड starting any military conflict in which there is a serious possibility of escalation to use of nuclear weapons, yani koi agar aisa hua imbalance hua to possibility hai ki nuclear weapons ki escalation yani escalation ka aur de-escalation, agar aap conflict studies mein aapko aage samjhaunga ki war escalation aur war de-escalation jis tarah se aap escalate karte hain usse de-escalate bhi karte hain, तो वो कहता है कि पॉसिबिलिटी है मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट की, एनी मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट, हाँ स्टार्टिंग एनी मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट इन विच देयर इज अ सीरियस पॉसिबिलिटी ऑफ एस्केलेशन, यानी हो सकता है कि उस मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में आपके यूज ऑफ क्या हो, ये न्यूक्लियर वेपन। सो कन्वर्सली द न्यूक्लियर पेसिमिस्ट्स जो हैं बिलीव दैट न्यूक्लियर वेपन्स प्रोलिफरेशन यानी फूटना इनका, निकलना, प्रोलिफरेट होना इनका, हो जाना, ठीक है। कन्वर्सली द न्यूक्लियर पेसिमिस्ट्स जो हैं बिलीव दैट न्यूक्लियर वेपन प्रोलिफरेशन इन इंडिया एंड पाकिस्तान वुड इंक्रीज द लाइक्लीहुड ऑफ क्राइसिस एक्सीडेंट्स एंड न्यूक्लियर वॉर, ऐसे हो सकता है कि आपके यहाँ न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन, यानी भी पेसिमिस्टों का यानी तंग नजरिया रखने वाले लोगों का ख्याल है, लेकिन जो ओपन माइंडेड हैं ऑप्टिमिस्टिक हैं वो इस तरह के ख्याल नहीं रखते, बल्कि वो सोसाइटी की बेटरमेंट की बात कर रहे होते हैं, वो सोसाइटी में खुशहाली की बात कर रहे होते हैं, वो जंगों से अपने लोगों को बचाने की बात कर रहे होते हैं। तो ये एक तरह से ये वाला एक आइडिया भी है, ठीक है। आगे इंडिया एंड पाकिस्तान जेलियसली गार्ड देयर स्ट्रेटजी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी एंड न्यूक्लियर वेपन कैपेबिलिटी, यानी जेलियसली गार्ड देयर स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी एंड न्यूक्लियर वेपन कैपेबिलिटी। दे रिजेक्टेड यूएन रेजोल्यूशन 1172 which argues India and Pakistan to become a part of NPT and CBT, yani ye dono treaties hain, partial test ban treaties hain, yani inka matlab ye hota hai ki aap hathiyar na banaye ya hathiyaron ki khareed o farokht na kare, naye hathiyar na banaye, to ye in dono ne UN resolution 1172 ko reject kar rahe hain aur us and which argues India and Pakistan, यानी ये रेजोल्यूशन ये कहती है कि आप इन NPT को और CBT
पीटी को साइन करने, और इनका साइन करने का मतलब ये होता है कि आपने न्यूक्लियर हथियार अब के बाद नहीं बनाने और ना ही इनकी खरीदो फरोख्त करनी है। अनफॉर्चुनेटली इन्होंने क्या किया हुआ है, रिजेक्ट किया हुआ है। और इस्लामाबाद हाउएवर हैज एडवोकेटिंग, अब यहाँ से आप बात को समझें कि हैज एडवोकेटिंग ए न्यूक्लियर रिस्ट्रेंट रिजीम प्रपोजल, यानी ये पाकिस्तान की एक प्रपोजल है, इसको हम कहते हैं न्यूक्लियर रिस्ट्रेंट रिजीम प्रपोजल सिंस द ओवेक्ट न्यूक्लियराइजेशन ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, जब से पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने न्यूक्लियराइजेशन की है, यानी इंडिया किसी कई मुल्कों से इस तरह की कर रहा है और पाकिस्तान भी कई मुल्कों की हेल्प से जो है वो न्यूक्लियराइज हो रहे हैं, और एज ए होल आपका साउथ एशिया इस लपेट में आ रहा है। सो द प्रपोजल वाज इस्लामाबाद की वाज बेस्ड ऑन, इस प्रपोजल का ना बोल्ड किया हुआ है कि क्रेडिबल न्यूक्लियर डेटरेंस एट द मिनिमम पॉसिबल लेवल, यानी इसको क्रेडिबल न्यूक्लियर डेटरेंस कहा जाता है, क्रेडिबल न्यूक्लियर डेटरेंस, पाकिस्तान इसको सपोर्ट करता है, पाकिस्तान इसको पुश करता है, पाकिस्तान इसको प्रपोज कर एडवोकेट करता है इस पॉलिसी को कि भाई क्या हो, क्रेडिबल न्यूक्लियर डेटरेंस हो एट मिनिमम पॉसिबल लेवल पर होना चाहिए। और न्यू दिल्ली रिजेक्टेड दिस बायलैटरल आर्म्स कंट्रोल प्रपोजल साइटिंग थ्रेट एमिनेटिंग फ्रॉम द चाइनीज मिलिट्री मसल्स। और अभी भी आजकल के अगर बात करें तो I-17, 18 जुलाई है 2020 की, तो आज से दो तीन दिन पहले भी आपने चाइना का और इंडिया का बॉर्डर के ऊपर एक हल्का सा क्लेश भी देखा होगा, और आज से दो दिनों के बाद आप देख लें कि जो चाइना की और ईरान की आपस में एक डील हुई है सीपेक की, एक और उसका जो है शाख है उसकी इन्हांसमेंट है, और उससे प्रॉब्लम खड़ा हो रहा है दिल्ली, न्यू दिल्ली के लिए। तो न्यू दिल्ली इसलिए भी कर रहा है, देखिए पाकिस्तान को नहीं बल्कि रिजेक्टेड द बायलैटरल, क्यों, कि चाइनीज मिलिट्री मसल्स को, यानी यहाँ से आप पावर पॉलिटिक्स में प्रैक्टिकली आप देख लें तो ये क्यों और किस तरह से हो रहा है, इसको हम यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे क्योंकि हमारा टॉपिक जो है वो डेटरेंस स्ट्रेटजी का है। ठीक है, अच्छा आगे चलते हैं डेटरेंस स्ट्रेटजी में। नेक्स्ट है द इंडो यूएस न्यूक्लियर डील, या ये भी बहुत ज़बरदस्त है कि इंडो यूएस न्यूक्लियर डील रेटिफाइड बाय द यूएस कांग्रेस, जो कि यूएस कांग्रेस ने इसको वो भी किया हुआ है, साइंड इनटू लेजिस्लेशन बाय प्रेसिडेंट बुश ने किया था, जिसने 8 अक्टूबर 2008 में किया था, एंडेड एंटायरली द पॉसिबिलिटी ऑफ न्यू दिल्ली टू जॉइन एनपीटी। ये जो हिंदुस्तान की और अमेरिका की जो न्यूक्लियर डील हुई थी अक्टूबर 2008 में, इसने तो इंडिया का एनपीटी को साइन करने का तो यहाँ से पॉसिबिलिटी को ही खत्म कर दिया है। सिंस 50, ये कोल्ड वार की बात है, इंटरनेशनल कम्युनिटी हैज डिलिबरेटली इग्नोर्ड इंडियाज एम्बिशंस बिकॉज ऑफ, यानी 50 के बाद इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया मुख्तलिफ जगहों से जो है वो मुख्तलिफ सोर्सेस से कि ये चीज़ें ले रहा होता है और अपने आप को एक तरह से एम्पावर कर रहा है, इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको इग्नोर कर रही है। और किस तरह से इंडियाज जियो स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस, इट्स डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स हैं, इट्स इकोनॉमिक पोटेंशियल्स हैं, इसकी वजह से ये सारा सिलसिला हो रहा है। ठीक है, आगे डेटरेंस स्ट्रेटेजी, द रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट, एक है आइडियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट, आपने IR में देखा हो, अगर नहीं तो मैं उसका भी एक लेक्चर आपको डिलीवर कर दूंगा। रियलिज्म या रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट जो हैज बीन डोमिनेटिंग द पॉलिसी मेकिंग माइंडसेट इन न्यू दिल्ली एंड इस्लामाबाद, द रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट हैज बीन डोमिनेट, यानी रियलिस्ट कहते हैं कि आप पावरफुल हों और पावरफुल होते रहें और दूसरों को एम्पावर करने की कोशिश करें और अपने आप को एम्पावर बनाते जाएं। ठीक है, रियलिस्ट हैं ये, यानी टू मेक यू मोर पावरफुल। ठीक है, रियलिस्ट जान जे जे मैशमर्स और इस तरह के लोग और मार्गेंथा टाइप पीपल्स, तो ये रियलिस्ट। सो ये माइंडसेट जो है वो पॉलिसी मेकिंग के अंदर है, तो वो कहते हैं कि न्यू दिल्ली एंड इस्लामाबाद की वही आप बनाते रहें। सो पाकिस्तान डिफाइंस देयर रिस्पेक्टिव सिक्योरिटी एंड मिलिट्री टर्म्स, द वर्क्स मैक जॉर्ज ब्रोने एंड कैंथ वॉल्ट्स सजेस्ट डेट, ये राइटर्स हैं, ये वो हैं स्पेशलिस्ट हैं, डेट न्यूक्लियर वेपन्स एंश्योर
ग्रेटर पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट रेडिंग रीजन्स। वो कहते हैं कि ये एटलीस्ट ये क्या करता है कि पीस की बात करता है कॉन्फ्लिक्ट रेडिंग रीजन में कि जब आप ऐसा हों। और ताहम न्यूक्लियर डेटरेंस थ्योरी वाज नॉट एंगेज विद स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट लाइक डेट ऑफ इंडिया और पाकिस्तान। द आउटकम इज दैट The balance of terror alone is not, जैसे मैंने NSA की शुरू में बात की, is not enough to guarantee the functioning of deterrence theory. There is a need for the Benjamin external intervention for deterrence operationally between India and Pakistan. So next, the US role, यानी अमेरिका का क्या रोल है deterrence और complaints में। कारगिल आपका आपको पता है 1999 में होता है और 2001 और 2002 में पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अंदर मिलिट्री डिप्लॉयमेंट यानी आई बॉल टू आई बॉल सिचुएशन में पहुंच जाते हैं। और फिर यहाँ मुझे काम करना चाहिए 2008 के मुंबई अटैक्स एक अलग से एक बर्निंग इशू रहा है 2008 के बाद के कंटिन्यूसली इंडिया ने कहा कि भाई पाकिस्तानियों ने जो है वो हमारे यहाँ घुस कर जो है उन्होंने दहशतगर्दी की है और इस तरह से ये सारा सिलसिला और इतने लोग मारे गए। तो अमेरिकन ने मीडिएट किया था दरमियान में आकर टू डी एस्केलेट, ये लफ्ज़ अभी आया है, डी एस्केलेट द कन्फ्लिक्ट बिटवीन द बेलिजरेंट नेबर्स, यानी ये दूसरे के बिल्कुल इन एक दूसरे को मारने पर आए हुए थे। तो यहाँ पर आकर अमेरिका का रोल यहाँ पर मीडिएशन का आ रहा है, डी एस्केलेट किया था, सिचुएशन कंट्रोल हो गई थी। ये देखें 1999 फिर 2001 2002 2008 तक ये आप मुशर्रफ के दौर को से स्टार्ट हो रहा है दरमियान से यहाँ देखें और फिर 2008 तक। सो पाकिस्तान ये बर्दाश्त करता रहा। इन रिस्पॉन्स टू मुंबई टेररिस्ट अटैक इस्लामाबाद ऑप्टेड एंड एक्सप्लिसिटली एकोमोडेटिंग पॉलिसी कि भाई हम बेलिजरेंट नहीं हैं हम, यानी पाकिस्तान का ये। सो आप अखबारों को उठाकर देखें, आप पेजेस को उठाकर देखें, आप स्टेटमेंट को उठाकर देखें इंडिया की, पाकिस्तान की और इवन अमेरिका की तरफ से भी कुछ आ रही थी। तो इट इमीडिएटली अरेस्टेड सम मेंबर्स ऑफ द अलेज्ड एंड बैंड ऑर्गेनाइजेशन। ये तो कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, यहाँ मैं डिस्कस ज्यादा नहीं करूंगा इस लाइन को, ठीक है। अच्छा, दिस ऑल्सो प्रूव दैट द नॉन स्टेट एक्टर जिनकी शुरू में बात की थी मैंने, हैव अ पोटेंशियल टू स्पॉइल स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी इन द सब कॉन्टिनेंट। तो आपका इम्बैलेंस कौन किसकी वजह से हो रहा है, ये भी एक बड़ी कॉज है आपका स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी को सब कॉन्टिनेंट के अंदर इम्बैलेंस एनएसएस नॉन स्टेट एक्टर्स जो है वो करते रहते हैं। आगे, ट्रांसनेशनल टेररिस्ट एंड इंक्रीज मिलिट्री एसिमेट्री बिटवीन द बेलिजरेंट नेबर्स कुड एंडेंजर डेटरेंस स्टेबिलिटी बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। जाहिर सी बात है इधर से अगर टेररिस्ट नहीं है तो दूसरी किसी दूसरा के दूसरी जगह से आ सकते हैं, यानी मतलब मिडल ईस्ट से आ सकते हैं, यूरोप से आ सकते हैं, वेस्ट अफ्रीका से, वेस्ट एशिया से आ सकते हैं, सेंटर यानी कहीं से भी आ सकते हैं। तो ट्रांसनेशनल टेररिस्ट ये मिलिट्री एसिमेट्री को इंक्रीज करते रहते हैं और नेबर्स को बेलिजरेंट होने में और खतरे को ज्यादा होने में और डेटरेंस को इनडेंजर करने में और स्टेबिलिटी को खत्म करने में इनका बड़ा रोल रहता है। ये पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। सेकंड, डिस्पाइट इस्लामाबाद रैशनल कम अपोलोजेटिक एफर्ट्स हैं इस्लामाबाद की तरफ से डी एस्केलेशन की इन दी आफ्टरमैथ ऑफ मुंबई अटैक जो 2008 में हुआ था, डेंजर ऑफ वॉर रिमेन्स हाई ड्यू टू ट्रांसनेशनल मिलिटेंट्स, यानी गो के पाकिस्तान का अपोलोजेटिक रैशनल कम अपोलोजेटिक स्टांस यानी बॉडी लैंग्वेज रही है मुंबई अटैक के बाद, लेकिन फिर भी ट्रांसनेशनल मिलिटेंट्स की वजह से डेंजर ऑफ वार वहाँ पर छाए रहते हैं और उससे क्या होता है कि आपके यहाँ इक्विलिब्रियम डिसइक्विलिब्रियम की तरफ आते रहते हैं और हालात खराब होते रहते हैं। थर्ड, क्रिटिकल एग्जामिनेशन ऑफ इंडिया पाकिस्तान रिलेशन एंड पास्ट 1998 रिवील्स डेट, ये कारगिल से हाँ, डेट पाकिस्तान डिस्पाइट हैविंग न्यूक्लियर वेपन्स बैक डाउन व्हेन चैलेंज आर एटलीस्ट अडॉप्टेड अ पॉलिसी टू पैसिफाई एडवर्सरीज एंगर टू अवॉइड वार, यानी अगर एडवर्सरी ने अगर इस तरह से किया भी तो पाकिस्तान का इस्लामाबाद का स्टांस जंग को अवॉइड करने का रहा है, ठीक है, यानी गो के इसके पास न्यूक्लियर वो रहे हैं और चैलेंज भी कर सकता था लेकिन इसने क्या अडॉप्ट किया, पॉलिसी टू पैसिफाई एडवर्सरीज एंगर टू अवॉइड वार। फोर्थ, न्यू दिल्ली हैज बीन एंजेवरिंग टू कीप लिमिटेड कन्वेंशनल वार ऑप्शन ओपन and negate Pakistan's nuclear weapons capability as a force multiplier in both conventional and nuclear threats. Accordingly, a more aggressive
एंड अनस्टेबल न्यूक्लियर रिलेशनशिप में मर्ज इन साउथ एशिया। अगर ऐसा ना हुआ तो साउथ एशिया के अंदर एक इनस्टेबिलिटी आ सकती है, अनस्टेबल न्यूक्लियर रिलेशनशिप डिवेलप हो जाएगी दो बड़ी बिग पाकिस्तान इंडिया के दरमियान, जो कि इनका एग्रेसिव पोस्चर और ये सारा जो है वो साउथ एशिया की फिजा को बुरी तरह से लपेट में ले सकता है। ठीक है, ये था आज का लेक्चर आपका। सो उम्मीद है आपको समझ आया होगा। अगर कोई क्वेश्चन हो तो मुझे आप काइंडली समझा दें उसमें कमेंट्स बॉक्स में। थैंक यू।